हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक इन माय न्यू वीडियो। आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि कैसे स्टेट जॉइंट भरते हैं। सबसे पहले पुरानी वाली किट को कट कर देंगे क्योंकि इनमें फ्लश हो गया है। जब भी एसटी केबल में फ्लश हो जाता है, जिस जगह से फ्लश होता है वहाँ से हम कट कर देते हैं। इसके बाद हम एसटी केबल के पीवीसी इंसुलेशन को हटाएंगे। इंसुलेशन हटाने के बाद हम केबल के आर्मेट वायर को एक एक करके हटाएंगे। केबल की अर्थिंग के लिए केबल के 2 इंच तक उसको कट करेंगे। केबल के आर्मेट को मोड़ देंगे। आर्मेट को अर्थिंग के लिए मोड़ने के बाद हम केबल के पीवीसी इनर इंसुलेशन को कट करेंगे। केबल के इनर इंसुलेशन को कट करने के बाद उसमें सिलिकॉन थ्रेड को रिमूव करेंगे। रिमूव करने के बाद तीनों लीड के अंदर जो इंसुलेशन ट्यूब है उसको कट करेंगे। इसके बाद हम केबल के लीड को पीवीसी टेप से मार्किंग करेंगे। मार्किंग करने के बाद कॉपर मेश को रिमूव करेंगे।